Hi everyone, welcome back to the current affairs series of agriculture and rural development for the NABARD exam. My name is Pooja Rawat and in today's session we'll discuss the current affairs from 15th August onwards. Alright, and with this session we'll be done with the current affairs section for the upcoming exam, and I guess this would be sufficient for the exam. Alright, and in the next session we'll discuss the NABARD annual report, which is very important. Right, you might get one or two questions from that report, so we'll discuss that in the next session. And with today's session, we'll be done with the current affairs section of the upcoming examination. Now, before we begin, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon so that you don't miss on the latest updates. You can also join our Telegram group, wherein you can post your queries and you'll be notified with the upcoming videos. All right, so let's start with our first question. It says, which organization has developed PUSA decomposer? This is a very breakthrough invention, I would say. Like, you must have heard of the problem of stubble burning. Stubble burning ke baare mein sabne suna hoga. Punjab, Haryana mein paddy fields mein jab stubble burning hoti hai, to jo nearby areas hain, दिल्ली, गुड़गांव, वहाँ पे क्या होता है, आपको बहुत ज़्यादा पोल्यूशन देखने को मिलता है, एयर पोल्यूशन देखने को मिलता है बिकॉज ऑफ द एरोसोल्स. ठीक है, जो स्टबल बर्न करने के बाद जो एरोसोल्स होते हैं, पार्टिकुलेट मैटर्स होते हैं, उसका एयर में कॉन्सेंट्रेशन काफ़ी बढ़ जाता है और जो एयर होती है इट इज़ वेरी हार्मफुल फॉर द पीपल एंड इट इज़ नॉट फिट फॉर ब्रीदिंग पर्पज. राइट, सो बहुत बड़ा इशू है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं मिल पा रहा, क्योंकि बिकॉज स्टबल बर्निंग फार्मर्स इसलिए करते हैं बिकॉज दिस इज द चीपेस्ट सोर्स, अ चीपेस्ट वे टू क्लियर देयर फील्ड. राइट, एग्रीकल्चर फील्ड को क्लियर करने का सबसे चीपेस्ट तरीका यही है कि आप क्या करें, उसमें उसको बर्न कर दें, स्टबल बर्न कर दें. नाउ अब ये पूसा डिकम्पोजर क्या करेगा? पूसा डिकम्पोजर इज अ काइंड ऑफ अ बायो एंजाइम. ठीक है, ये बायो एंजाइम है और इसको स्प्रे फॉर्म में बनाया गया है. तो इट्स अ काइंड ऑफ अ स्प्रे दैट यू कैन अप्लाई ऑन टू योर फील्ड. राइट, और ये क्या करेगा, डिकम्पोज कर देते हैं जो भी स्टबल है, फार्म रिमेन्स हैं. ठीक है, आपके जो भी रिमेन्स हैं एग्रीकल्चर फील्ड में, उसको ये डिकम्पोज कर देगा एंड इट विल कन्वर्ट दैट इंटू अ मेन्योर. ठीक है, और मेन्योर क्या होगा, इट विल एक्यूमुलेट और इट विल मिक्स विद द सॉइल ऑफ द फील्ड एंड इट विल इंक्रीज द फर्टिलिटी एंड द टेक्स्चर ऑफ द सॉइल. So it's going to be very helpful. It's a breakthrough solution, all right, of this stubble burning. So this decomposer, this PUSA decomposer, has been developed by IARI. Okay, this is the Indian Agriculture Research Institute. So this institute has developed this PUSA decomposer. All right. Moving forward to the next question. Question number two. It says, consider the following statement with respect to Udyogini scheme. ठीक है, उद्योग से समझ में आ रहा होगा, इंडस्ट्री है ना, कुछ भी ऐसे इंडस्ट्रियल सेटअप होगा, उद्योगिनी है, यानी कि क्या होगा, कोई फीमेल है जो कि इस पर्टिकुलर उद्योग को या इस इंडस्ट्री को रन कर रही होगी. यहाँ पे बात हो रही है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की बात कर रहे हैं आप. ठीक है ना, फर्स्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे, Under this scheme, poor women entrepreneurs will be given financial support to start a business. This one is correct. So, इस scheme में क्या है? This scheme is launched by Ministry of Women. ठीक है, तो women empowerment. Alright, ये scheme पहले Karnataka government ने launch करी थी. Now it has been sponsored by the Union government. एंड दिस उद्योगिनी स्कीम के अंडर जो पुअर वेमेन है उनको फिनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा, लोन दिया जाएगा बेसिकली. ठीक है, क्योंकि हाईली सब्सिडाइज होगा या फिर इंटरेस्ट फ्री लोन जो है वो दिया जाएगा इन वेमेन को, सो दैट दे कैन एस्टैब्लिश और सेटअप देयर इंडस्ट्री और देयर बिजनेस. ऑलराइट, नाउ सेकेंड स्टेटमेंट है यहाँ पे, वेमेन हुज एज इज़ बिटवीन 18 to 35 ईयर्स ऑफ एज आर एलिजिबल फॉर दिस बेनिफिट्स. सो जो इंटरेस्ट फ्री लोन मिलने वाला है इस पर्टिकुलर स्कीम के अंडर, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इट्स 18 to 35 ईयर्स. दिस वन इज रॉन्ग. इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है 18 to 55 ईयर्स. ओके, सो वेमेन हु बिलोंग टू दिस एज ग्रुप आर एलिजिबल टू एक्सेस दिस फिनेंशियल सपोर्ट अंडर दिस स्कीम टू स्टार्ट देयर बिजनेस.
So only option one is correct. A is the correct answer. Now question number third is, consider the following statement with respect to recently launched geospatial planning portal called Yukt Dhara. So एक portal जो है वो launch किया गया है Yukt Dhara. अब ये क्या है, ये geospatial planning portal है, यानी कि इसमें क्या होगा, जो geographical information है उसको analyze किया जाएगा, ठीक है. और क्या होगा, जियोस्पेशल प्लानिंग होगी, यानी कि आप जो लोकल प्लानिंग करेंगे, लोकल लेवल पे प्लानिंग करेंगे, जो भी पॉलिसी मेकर्स होंगे, दे विल यूज दिस पोर्टल. ओके, तो दिस पोर्टल इज गोइंग टू हेल्प देम बाय प्रोवाइडिंग द ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन. ऑलराइट, नाउ फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर क्या है, फर्स्ट इज इट इज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज. जैसा लग रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज होगी, नॉर्मली ये GIS वगैरह से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज या इसरो द्वारा ही की जाती है. बट युक्त धारा पोर्टल इज लॉन्च बाय मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट. ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसे याद रखिएगा. सेकेंड स्टेटमेंट है, इट विल सर्व एज द रिपोजिटरी ऑफ एसेट्स क्रिएटेड अंडर द वेरियस नेशनल रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम. दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट. एंड इस स्टेटमेंट से आपको पता चल रहा होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने ही इसको लॉन्च किया होगा, क्योंकि जितने भी नेशनल रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, जैसे कि आपके मनरेगा है, या फिर प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना है, या फिर वाटर मैनेजमेंट से रिलेटेड कोई भी स्कीम्स हैं, उन सभी के अंडर जो एसेट्स क्रिएट किए जाते हैं, राइट. फॉर एग्जांपल मनरेगा के अंदर एसेट, रूरल एसेट जो हैं वो क्रिएट करे जा रहे हैं, तो उन सभी की क्या होगी, जियो टैगिंग होगी, जिसकी वजह से जितने भी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में प्रोग्राम चल रहे हैं उनके अंदर जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनका क्या होगा, डेवलपमेंट का स्टेजेस पता चलेंगे कि किस स्टेज में है, कौन से प्रोजेक्ट हैं जो कंप्लीट हो गए हैं, या फिर किस रनिंग कंडीशन में है, राइट. तो ये सारी की सारी जो एसेट की रिपोजिटरी होगी वो आपको युक्त धारा पोर्टल में मिलेगी, ठीक है. तो दे विल बी जियो टैग, यानी कि उनकी जो लोकेशन होगी वो टैग्ड होगी. ऑलराइट, सो बोथ ऑफ दिस स्टेटमेंट आर करेक्ट एंड द करेक्ट ऑप्शन वुड बी सी. थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं. सो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट हैज़ लॉन्च दिस स्पेशल जियो स्पेशल प्लानिंग पोर्टल कॉल्ड युक्त धारा टू हेल्प फैसिलिटेट द न्यू मनरेगा एसेट्स विद द यूज ऑफ रिमोट सेंसिंग एंड द GIS बेस्ड इंफॉर्मेशन. तो ये बेसिकली भुवन जो पोर्टल है, भुवन पोर्टल के बारे में आपने सुना होगा, इसरो ने डेवलप किया है इसको, इसी के अंडर बेसिकली इसको क्रिएट किया गया है युक्त धारा को, ठीक है. तो जो भुवन आपका पोर्टल है उसी के अंडर ये आपको युक्त धारा एक सेक्शन जो है वो देखने को मिलेगा, एक न्यू कैटेगरी है युक्त धारा, जिसमें कि मनरेगा जो एसेट्स हैं उनका रिमोट सेंसिंग और GIS जो भी इंफॉर्मेशन है वो इस पर्टिकुलर युक्त धारा वाले पोर्टल में आपको देखने को मिलेगी. एंड भुवन पोर्टल में क्या होता है, भुवन पोर्टल में बेसिकली जितना भी जियो स्पेशल डेटा होता है वो इसके अंडर जो है वो एक्सेस किया जाता है. जो आपके रिमोट सेंसर्स हैं, सैटेलाइट्स हैं, उस इंफॉर्मेशन को यहाँ जो डेटा है वो कलेक्ट होता है. देन उस डेटा को कलेक्ट करने के लिए और उसको एनालाइज करने के लिए वेरियस टूल्स आर देयर अंडर द भुवन पोर्टल, जिसकी हेल्प से जो प्लानर्स हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, दे कैन एनालाइज दैट डेटा. तो डिफरेंट थीमेटिक मैप्स वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है. सो डिफरेंट टूल्स हैं डेटा को एनालाइज करने के लिए. So policy makers can utilize these tools, can access this information and accordingly can plan their policy on the local level, on the grassroots level. ठीक है, तो ये benefit है भुवन portal का. Now it will serve as the repository of assets or geotags created under the different rural development programs such as Manrega, Per Drop More Crop, Integrated Watershed Management Program, Rashtriya Krishi Vikas Yojana, along with the field photographs. ठीक है, तो field की photographs along with their location. जैसे कि आपको GPS आप जब देखते हैं तो उसमें आपको location आप क्या कर सकते हैं, location आप input डालते हैं, location का नाम डालते हैं, then you get the entire map of that area. ठीक, तो similarly वैसे ही यहाँ पे geo tagging होगी और photographs का भी inclusion होगा. Now it will integrate wide variety of thematic layers, multi-temporal, high resolution earth observation data with the analysis टूल. तो हाई रेजोल्यूशन बेसिकली रिमोट सेंसिंग द्वारा और जो भी डेटा ऑब्जर्व किया जा रहा है अर्थ का, है ना, रिमोट सेंसर्स हैं हर जगह जगह लगे हैं, तो उनके हेल्प से जो भी डेटा जो है अर्थ को ऑब्जर्व करके कैलकुलेट किया जा रहा है, रिकॉर्ड किया जा रहा है, वो सभी डेटा यहाँ आपको
मिलेगा। तो युक्त धारा पोर्टल में क्या होगा आपका, सारी की सारी स्कीम्स के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जियो टैगिंग मिलेगी, देन ऑल्सो गेट दी ऑल दी अर्थ ऑब्जर्वेशन डेटा फ्रॉम द रिमोट सेंसर्स। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू विद रिस्पेक्ट टू फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस। सो FRP आपने बहुत सुना होगा। अब फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस क्या होता है, फर्स्ट स्टेटमेंट है दिस इज द मिनिमम प्राइस एट विच द शुगर केन इज परचेज्ड बाय द शुगर मिल्स फ्रॉम द फार्मर्स। सो दिस वन इज एब्सोल्युटली करेक्ट। तो FRP क्या है, जैसे कि आपने MSP देखा होगा, मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया होगा, जिसमें जो कि मिनिमम प्राइस है एट विच एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आर बॉट बाय द गवर्नमेंट, है ना, या डिफरेंट एजेंसी, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस हम फार्मर्स को देते हैं फॉर देयर प्रोडक्शन एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। ना शुगर केन के लिए FRP जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया है, बहुत पहले से चला आ रहा है फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस। दिस इज द मिनिमम प्राइस जिसमें शुगर मिल्स जो है वो फार्मर्स से शुगर केन को प्रोक्योर करती हैं। ऑलराइट, नाउ सेकंड स्टेटमेंट इज FRP फॉर शुगर केन हैज बीन इंक्रीज टू ₹290 पर क्विंटल फॉर 2021-22 विच इज द हाइएस्ट एवर। सो दिस इज रिसेंटली बीन इंक्रीज एंड सेप्टेम्बर से इसको शुरू किया जाएगा and this is the highest ever FRP that has been launched or that has been made by the government. Alright, isse pehle 285 tha, alright, abhi 290 kar diya gaya, and this is the highest ever in the history of this FRP. Now FRP calculate kaise karte hain, fair and remunerative prices, isme bahut sare factors include hote hain. Jab government FRP decide kar rahi hoti hai, us time pe bahut sare factors hain jinko consideration mein liya jata hai. फॉर एग्जाम्पल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी कि फार्मर का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना आ रहा है, उसमें आपके इनपुट प्राइसेस भी आ जाएंगे और प्लांटेशन कॉस्ट भी आएगी जब आप प्लांटेशन स्टार्ट करते हैं ना, सीडलिंग्स लगाते हैं, देन फर्टिलाइजर का इनपुट, इरीगेशन, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो सारा का सारा इसमें इंक्लूड होगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, देन डिमांड एंड सप्लाई, ओवरऑल कितना प्रोडक्शन हुआ है और कितनी डिमांड है, सप्लाई कितनी की जा रही है, कितना प्रोडक्शन है, आउटपुट है, एंड कितनी डिमांड है मार्केट में, देन डोमेस्टिक प्राइसेस क्या है प्रिवेलिंग, देन इट ऑल्सो टेक्स इनटू कंसिडरेशन द इंटरनेशनल प्राइसेस, फिर इंटर क्रॉप प्रायोरिटी की पैरिटी देखी जाती है कि बाकी क्रॉप्स के बीच में बाकी क्रॉप्स का प्राइस क्या चल रहा है। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनको कंसिडर किया जाता है टू डिसाइड द फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस फॉर द शुगर केन। ऑलराइट, सो बोथ ऑफ दिस स्टेटमेंट हियर आर करेक्ट एंड द करेक्ट ऑप्शन वुड बी सी। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच मिनिस्ट्री हैज रिसेंटली लॉन्च्ड सुजलाम कैंपेन। सो सुजलाम कैंपेन हैज रिसेंटली बीन लॉन्च्ड इन द ऑगस्ट इटसेल्फ, आई गेस 25th को ही शुरू हुआ है। सो इसके अंडर क्या ये 100 days कैंपेन है, एक सुजलाम कैंपेन, ठीक है, इट्स एन 100-day कैंपेन जिसमें ODF प्लस विलेजेस को इंक्रीमेंट करना है, ठीक है। तो इट एम्स एट मैक्सिमाइजिंग दिस ODF प्लस विलेजेस। सो यू हैव टू टेल दैट विच मिनिस्ट्री हैज रिसेंटली लॉन्च दिस प्रोग्राम और दिस कैंपेन। ऑप्शंस हैं आपके मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर एंड द मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट। The correct answer here is Ministry of Jal Shakti. So remember this, this Sujalam campaign is launched by Ministry of Jal Shakti. So this has started from 25th of August and this is a 100 days campaign. Objective is to create more and more ODF plus villages by undertaking wastewater management at the village level. ODF kya hota hai? This is the open defecation free status. The Swachh Bharat Mission jo hamara phase 1 tha, उसमें क्या करना था, सारे विलेजेस को 100% ODF स्टेटस लाना था, ओपन डेफिकेशन फ्री बनाना था सारे विलेजेस को ना। दिस इज द फेज टू आप देख कह सकते हैं, दिस इज द नेक्स्ट स्टेप जिसमें कि जो गवर्नमेंट है वो ट्राई कर रही है कि वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, फीकल स्लज मैनेजमेंट जो है उसको कंसिडर किया जाए और उसी को हम बोलते हैं ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस, यानी यू आर टेकिंग इट वन स्टेप फॉरवर्ड, यू आर ऑल्सो इंक्लूडिंग द वेस्ट वाटर मैनेजमेंट एट द विलेज लेवल। Now this is done particularly through the creation of 1 million soak pits. So 100 days campaign mein total jo target wo hai ki 1 million soak pits ko create kiya jayega. It will also include the grey water management activities. Now what is the grey water? Grey water aapka jitna bhi domestic waste hota hai, water ka domestic water waste hota hai,
वो इंक्लूड किया जाता है, यानी कि इस डोमेस्टिक वाटर, ये जो ग्रे वाटर है उसका रिक्लेमेशन कैसे किया जाए, उसको प्योरिफिकेशन कैसे किया जाए, उसको कैसे यूटिलाइज किया जाए फॉर अदर पर्पज, जबकि आपको दिख रहा है कि वाटर स्कार्सिटी जो है दैट इज इंक्रीजिंग डे बाय डे एंड ओइंग टू द क्लाइमेट चेंज इट इज गोइंग टू बी इंक्रीज इन द नियर फ्यूचर. ठीक है, तो वाटर स्कार्सिटी होगी. सभी को बैंगलोर का केस पता होगा, वेयर देयर इज अ ह्यूज ड्रिंकिंग वाटर स्कार्सिटी, राइट. सो इसी चीज़ों को, इन्हीं चीज़ों को फ्यूचर के लिए देखते हुए, फ्यूचर को कंसिडर करते हुए गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू रिक्लेम दिस ग्रे वाटर एंड इट्स ट्राइंग टू इंक्लूड द वेस्ट वाटर मैनेजमेंट एट द वेरी ग्रास रूट लेवल, एट द वेरी विलेज लेवल. ठीक है, तो याद रखिएगा जो सुजलाम कैंपेन एंड द ऑब्जेक्टिव टू क्रिएट मोर एंड मोर ODF प्लस विलेजेस, राइट, एंड द मिनिस्ट्री इज मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति. So this was all about the today's session. I hope you like it. In case you have any queries, do post it down. And yeah, in the next session, we'll be discussing the NABARD annual report. So that is very important. And yeah, so you just stay tuned and keep working hard, keep studying. We'll see you in the